पहली गलती तो हम लोग यही करते हैं, जब भी अपने साथ कुछ गलत होते देखते हैं तो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, अपने हक की लड़ाई लड़ने लगते हैं। लेकिन ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, ये गलत है। और ना ही करने चाहिए किसी से सवाल। देख रहे हो इस लड़के का नाम अस्मित गौतम है। ये सरकार से केवल फैक्ट्स के जरिए कुछ अपने सवाल ही करता था। क्या हुआ, हो गई FIR। इसीलिए अपने हक की लड़ाई मत लड़ना, ना ही किसी से सवाल करना।